योगेश टेक्निकल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें यूजफुल वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं योगेश कोर्चन टेक्नीशियन योगेश टेक्निकल में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे डायरेक्ट कूल रेफ्रिजरेटर 190 लीटर 5 स्टार के बारे में। उसके अंदर कौन सा कंप्रेशर, कौन सी रिले, कौन से OLP का इस्तेमाल किया जाता है और कितने MFD कैपेसिटर उसमें हम लगा सकते हैं और उसमें कितना रेफ्रिजरेंट हम चार्ज कर सकते हैं। ये सभी बातें हम इस वीडियो के माध्यम से करेंगे। इस कड़ी का दोस्तों ये छठा वीडियो है। तो बात करते हैं दोस्तों रेफ्रिजरेटर कैपेसिटी और स्टार 190 5 स्टार। ब्रांड है दोस्तों वीडियोकॉन और कैलविनेटर। कंप्रेशर मेक है दोस्तों टिक्कम साह और कंप्रेशर मॉडल नंबर है THK 1340YJF। इसमें OLP का इस्तेमाल किया गया दोस्तों THOLP 002 टिक्कम साह कंपनी का ही OLP है और जो रिले है दोस्तों उसका नंबर है IN026 और IN027। दोस्तों ये दो रिले इसमें दिखाई गई है, IN026 और IN027। ये दोनों रिले हम इस कंप्रेशर में लगा सकते हैं। अदरवाइज कभी भी आपको इस मॉडल नंबर का कंप्रेशर की रिले का अगर चयन करना है तो आप इन दोनों में से कोई सी भी रिले इसके अंदर लगा सकते हैं। आप ये नंबर नोट कर सकते हैं, मैं इसको कम्युनिटी पर छोड़ दूंगा, आप वहाँ से ये डाटा ले सकते हैं आराम से। ये भी टिक्कम साह कंपनी की रिले दोस्तों। जो कैपेसिटर दोस्तों इसमें वो यूज़ किया गया है 3 MFD का, यानी कि इस कंप्रेशर नंबर के साथ जो मैंने आपको बताया THK 1340YJF हम 3 MFD का कैपेसिटर रनिंग लगाएंगे। और जो गैस चार्जिंग अमाउंट है दोस्तों वो है इसमें 80 ग्राम। अब हम दोस्तों इसी कंप्रेशर को दूसरी रिले और OLP के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। उनके नंबर मैं आपको बता रहा हूँ। दोनों उसी कंपनी के फ्रिज हैं, वीडियोकॉन और कैलविनेटर के। टिक्कम साह का ही कंप्रेशर है 1340 THK YJF। और जो इसमें OLP है दोस्तों वो डिफरेंट है। देखिए इसमें 4TM 189 RFP YY-53 सेंसटा कंपनी का है और जो रिले है वो है 8EA 19C3 15K 19AB सेंसटा कंपनी की है। और जो कैपेसिटर है वो इसमें 3 MFD का ही यूज हो रहा है और गैस चार्जिंग अमाउंट भी दोस्तों इसमें 80 ग्राम है। और जो ड्रायर है दोस्तों इसमें इन दोनों में, एक में वही है 110000666423 और दूसरे में भी वही सेम है। अब हम दोस्तों आगे बात करते हैं 190 लीटर 5 स्टार वीडियोकॉन का रेफ्रिजरेटर है दोस्तों। और इसमें जो कंप्रेशर लगा है, जो कंपनी बनाने वाली है वो डोनपर है और मॉडल नंबर है कंप्रेशर का S50CZA। और जिसमें दोस्तों जो OLP यूज़ किया गया वो है B54-120 TN कंपनी का है और रिले है दोस्तों QP2-15। कैपेसिटर का यूज इसमें नहीं किया गया है। और जो गैस चार्जिंग अमाउंट है दोस्तों वो 80 ग्राम है और जो ड्रायर है का नंबर है वो है 1100078934। ये पिछले वाले से डिफरेंट है दोस्तों। ये सभी चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि अगर आपको कभी भी इन नंबरों में कंप्रेशर की रिले OLP का चयन करना है तो आप इस डाटा के द्वारा इनका चयन आसानी से कर सकते हैं। ये आपका ज्ञान बढ़ाने में ही सहायक है, इसलिए इसमें ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है कि इस कंपनी के फ्रिज में यही कंप्रेशर लगा हुआ मिलेगा तो मेरे को यही। आप इन कंप्रेशरों पर ये कैपेसिटर OLP और रिले आसानी से यूज़ कर सकते हैं और इस पूरे सिस्टम में आप ये गैस चार्जिंग अमाउंट आसानी से डाल सकते हैं। मान लीजिए किसी रेफ्रिजरेटर से सूचिका पट्टिका हटी हुई है या फटी हुई है तो दोस्तों आप इन डाटा से मैच करके कि हाँ वीडियोकॉन कंपनी का फ्रिज है और ये कंप्रेशर लगा हुआ है, इसमें मेरे को इतने ग्राम रेफ्रिजरेंट चार्ज करना है, इसलिए ये वीडियो एक बहुत महत्वपूर्ण वीडियो हो जाता है। आप वीडियो को सेव अवश्य कीजिएगा दोस्तों। मैं आपको आगे फ्रोस्ट फ्री फ्रिज का भी डाटा उपलब्ध करवाऊंगा और इनसे बड़े 200 लीटर से ऊपर और छोटे रेफ्रिजरेटर डायरेक्ट कूल का भी डाटा उपलब्ध करवाऊंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कीजिएगा दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं आपको आगे भी ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो दिखाता रहूँगा और आप मेरे को फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर भी उपलब्ध पा सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।